दोस्तों ये हमारे पास यूएसबी केबल जो कि एंड्रॉयड केबल कहलाती, V8 कहलाती, इसको हमको रिपेयर करना है। दोस्तों ये चार्ज नहीं हो रही है। ये आगे से भी सही है और पीछे से भी, लेकिन दोस्तों जो बीच में जो कनेक्टिविटी है, ठीक है, जिसके कारण ये चार्ज नहीं कर रही है। तो आज हम इसको रिपेयर करना बताएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसको कट कर लेते हैं बीच से, और बीच से आपको इस तरीके से कट करना है जिस तरीके से आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। इसी ध्यान से देखना है पूरा वीडियो। जैसे कि मैंने कटर की सहायता से इसको कटर के ऊपर आयरन रख के इसको जैसे काटा है, इसी तरीके से आपको काटना है। इसको मतलब आग की तरह जलाना नहीं है, क्योंकि दोस्तों इससे क्या होगा, जो सामने का हमारी जो केबल का जो जैक दिख रहा है आपको सामने का, ये भी डैमेज हो सकता है ना, जल जाएगा, क्योंकि ये फाइबर का रहता है। ठीक है, जिस तरीके से मैं इसको निकाल रहा हूँ इसी तरीके से ही आपको इसको निकाल लेना है। जी देख लिया, आपको वीडियो में साफ साफ दिख रहा है किस तरीके से मैंने इसकी कटिंग करी है केबल की। और यूएसबी केबल भी आप जो है रिपेयर कर सकते हैं, घर बैठे आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। आपकी अगर ओरिजिनल केबल है, जैसे कि आपने देखा 700-800 रुपये की जो ओरिजिनल केबल आती है वो ख़राब हो जाती है, तो आपको ईजिली रिपेयर हो पाएगी। ठीक है, अगर आप रिपेयर नहीं कर पा रहे तो दोस्तों इंस्टाग्राम आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ जाके फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ जाके आप मुझे भेज देंगे। ठीक है, तो मैं भी आपकी जो है कोई भी केबल हो, एंड्रॉयड हो, आईफोन की कोई भी केबल है, A to Z केबल को आपको रिपेयर करना करके दे दूंगा। ठीक है, और रिपेयर करना भी बता सकता हूँ। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, आप चाहें तो आप खुद भी इस केबल को रिपेयर कर सकते हैं। कोई भी केबल है उसके जो है 4 पॉइंट रहते हैं। 4 पॉइंट में से दोस्तों सबसे पहले तो एक तो प्लस का रहता है और एक माइनस का रहता है। ठीक है, तो जैसा कि आपको दिख रहा है हमने केबल निकाल ली। ठीक है, इसमें एक रेड वायर रहता है जो कि प्लस का रहता है, और एक माइनस जो कि रहता है ब्लैक कलर, है ना। तो वो फ्रंट में और लास्ट में लगते हो दोस्तों। जो दो केबल रहती है ना, वो सेंटर में लगती है, जो कि यूएसबी का काम करती है, जो कि हमारा जैसे कि टर्बो चार्जिंग का काम करती है। जैसे कि टर्बो चार्जिंग आपने देखा होगा, फास्ट चार्जिंग। ठीक है, तो ये टोटल हमारे 4 पॉइंट रहते हैं, है ना, एक प्लस माइनस का और 2 सेंटर के, जो कि यूएसबी का काम करते हैं, जैसा कि आपको पता है डाटा ट्रांसफ़र में यूज़ किए जाते हैं। तो इस तरीके से हमने केबल को इस तरीके से निकाल लिया। अब दोस्तों ये ऊपर का जैक आपको दिख रहा है, इसको भी आपको इस तरीके से निकाल लेना है। जैसे कि ये लॉक लगा हुआ है, एक फ्रंट में दिख रहा है और एक बैक साइड में। ठीक है, इसको भी आपको सावधानी से खोलना है, इसको भी आपको पिघलाना नहीं। जैसे कि मैं कटर की सहायता से इसको लॉक को निकाल रहा हूँ, इसी तरीके से आपको निकाल लेना। और दोस्तों ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा, जब भी आपको समझ में आएगा कि केबल हम घर बैठे कैसे रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, और हम अपनी केबल को काफ़ी समय तक यूज़ कर पाएंगे। ओरिजिनल केबल भी हम रिपेयर करते हैं, सारी केबल आपको रिपेयर करना सिखाएंगे। इस वीडियो के माध्यम से आप हर केबल को रिपेयर कर पाएंगे, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ। इसी तरीके से जो है आपको केबल को रिपेयर करना है। ये देख लीजिए, हमने ऊपर का जैक निकाल लिया है आपके सामने। ये देख लिए, लॉक को सावधानी से निकाला है, क्योंकि दोस्तों बहुत लूज रहता है। ये देख लिए, ऊपर का कैप निकाल लिया हमने। ये आपको पॉइंट दिख रहा है, ये देख लीजिए, ये 400-500 पॉइंट हमने निकाल लिए। अब दोस्तों इसी तरीके से हमको जो वायर दिख रहे हैं आपको, जो 4 वायर हैं, इसको भी हमको निकाल लेना है। ठीक है, कटर की सहायता से थोड़ा सा हमको पूरे वायर, दोस्तों हमको पूरे पॉइंट दिखना चाहिए, जब भी हम जो है वायर के कनेक्शन प्रॉपर कर पाएंगे। ठीक है, इसलिए आपको बहुत ही सावधानी से वीडियो देखना, और पूरा वीडियो देखिएगा, जब भी आपको समझ में आया कि मैं किस तरीके के सारे वायर निकाल रहा हूँ। ठीक है, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, इसी तरीके से आपको हर एक स्टेप फॉलो करनी है ना, और हर स्टेप से आपको जो है केबल रिपेयर करना सीखना है। जैसा कि मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ, इस तरीके से लाइव भी बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि जो केबल है इतनी आसानी से रिपेयर होते नहीं है, बहुत समय लग जाता है इसको रिपेयर करने में। ठीक है, बहुत सारी सावधानी रखनी पड़ती, छोटे छोटे वायर रहते हैं और बहुत नाजुक पॉइंट रहते हैं। इसकी जो केबल रहती है, केबल के जो पॉइंट है ना, बहुत ज़्यादा ही नाजुक रहते हैं, इसलिए इसको सावधानी से निकालना बहुत ज़रूरी है, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ। इसी तरीके से आप अगर केबल को रिपेयर करेंगे तो आप इजीली रिपेयर कर पाएंगे, जैसा कि आपको वीडियो में दिख ही रहा है। आपको एक एक वायर को अलग अलग कर लेना है,
है ना। हर चीज़ को आपको ध्यान से देखना है, एक भी वायर कटना नहीं चाहिए, नहीं तो दोस्तों जो है सप्लाई वगैरह भी मिसमैच हो जाएगी। ये देख लीजिए आपके सामने इस तरीके से मैं कटिंग करते जा रहा हूँ, आपको भी इसी तरीके से कटिंग कर लेना है। देख लीजिए हर वायर दिखना ज़रूरी है, ठीक है।
कैची नहीं है रख दो।
completely complete successful.